ये जो आप वीडियो देख रहे हैं, ये हाईवे से सीधा कोयनी मार्केट होते हुए मधुसरिया गांव में जाता है। और ये रोड मधुसरिया गांव में जाता है, इसको मधुसरिया रोड बोलते हैं। और यहाँ रोड के किनारे ही आकार प्लम्बिंग है। यहाँ पे जब आइएगा तो देखिए, ये रहा आपका आकार प्लम्बिंग। ये दुकान है और इसके साथ ही है युवराज वस्त्रालय। आकार हार्डवेयर और युवराज वस्त्रालय आमने सामने है। आइए मैं आपको आकार हार्डवेयर की दुकान दिखाता हूँ। ये देखिए, आकार हार्डवेयर एंड प्लम्बिंग। ये सामने मोटर रखा हुआ है, इधर पेंट है और ये इनका काउंटर है।